एक गांव में एक बहुत बड़ा हाथी घुस आता है। गांव वाले डर जाते हैं, लेकिन एक आदमी हिम्मत करता है। वो हाथी को रस्सी से बांध देता है और फिर पिंजरे में बंद कर देता है। हाथी भूख से तड़पता है, उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो जोर जोर से चिंघाड़ता है, लेकिन कोई उसकी मदद नहीं करता। तभी एक बड़ा शरारती बंदर गांव में आता है। वो चुपके से पिंजरे की कुंडी खोलता है और हाथी को बाहर निकाल लेता है। फिर दोनों मिलकर गांव वालों से बचते हुए जंगल की ओर भाग जाते हैं। लेकिन रास्ते में भी हाथी रोता ही रहता है। बंदर पूछता है, अब क्यों रो रहे हो? हाथी बोला, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।